आप सभी मित्रों को नमस्कार। हमारे YouTube चैनल जड़ी बूटी उपचार सिलवानी में आप सभी मित्रों का बहुत बहुत स्वागत है। जड़ी बूटी के संदर्भ में आज बात करते हैं बबूल की। जी हाँ, बबूल से तो आप सभी मित्र परिचित हैं। हिंदी में इसको बबूल, कीकर, किक्कर, झरकट, संस्कृत में बबूल, किकरात, युग्म कंटक, माला फल, पीत पुष्प, मराठी में बाबूल, गुजराती में बाबल, बाबलिया आदि नामों से जाना जाता है। इसका वानस्पतिक नाम एकेसिया निलोटिका है। आइए अब इसके गुणधर्मों के बारे में जानते हैं कि इसके गुणधर्म क्या हैं। गुण गुरु, रूक्ष, रस कसाय, विपाक कटु, वीर शीत है, दोषग्नता, यह कफ पित्त सामक्त है। ये अब इसके उपयोग के बारे में जानते हैं कि बबूल का हम किस तरीके से और किन किन रोगों में उपयोग कर सकते हैं। तो देखिए, बबूल की जो छाल होती है इससे लवंग आदि बटी का निर्माण होता है और बबूलारिष्ट का भी निर्माण होता है और इसकी छाल बहुत ही कीमती है और बहुत सारे रोगों में रामबाण की तरह कार्य करती है। बबूल की छाल ताजी लेकर 2 इंच का टुकड़ा लें और मुंह में रखकर इसका रस चूसेंगे तो ये खांसी को 2 से 3 दिन में पूरी तरह ठीक कर देता है और इसके सेवन से हिचकी भी दूर हो जाती है। बबूल की लकड़ी जलाकर इसका कोयला बना लें और इसको पीसकर सुरक्षित डिब्बी में रखें और सुबह शाम दोनों टाइम इस कोयले के मंजन करने से दांत 1 से 2 बार में बहुत ही चमकदार दांत हो जाते हैं। जिन लोगों के दांतों पर पीलेपन की परत चढ़ी हुई है तो उनके दांत बिल्कुल साफ हो जाते हैं। बबूल के पत्तों का चूर्ण 2 ग्राम और 2 ग्राम मिश्री मिलाकर आप सुबह और शाम गोदूध के साथ लेते हैं तो ये धातु विकार, धातु का पतलापन, नपुंसकता और स्वप्न दोष में ये बहुत ही जबरदस्त रिजल्ट देता है। बबूल की फलियों को छाया में सुखाकर और इनका चूर्ण बना लें। तो बबूल की फली का चूर्ण 50 ग्राम अश्वगंधा का चूर्ण मिला लें, 50 ग्राम गोखरू का चूर्ण मिला लें और 100 ग्राम इसमें पिसी हुई मिश्री मिला दें और मिलाने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करके और डिब्बे में भर के रखें और 1-1 चम्मच सुबह और शाम लेंगे तो ये जो है घुटने के दर्द है या जो भी किसी भी प्रकार की कमजोरी है इसको दूर करता है। फिर मिलेंगे किसी अन्य वनस्पति के साथ। तब तक के लिए आप सभी मित्रों को जय हिंद, जय आयुर्वेद।